दोस्तों, सर्दियों का मौसम में कोल्ड होना तो आम बात है। मेरी बेटी को भी कोल्ड हो गया तो उसके लिए मैंने ये देसी नुस्ख़ों से काढ़ा तैयार किया। तो मैंने सोचा कि इसकी रेसिपी आपके साथ भी शेयर की जाए। तो इसके लिए मैंने लिया है, इसके लिए 2 गिलास पानी में 2 चम्मच चाय की पत्ती, 2 चम्मच चीनी, 1 दालचीनी का टुकड़ा, 2 लौंग, 4-5 काली मिर्चें, 1 अदरक का टुकड़ा, 1 बड़ी इलायची, 2 सफ़ेद इलायची, थोड़ा सा नमक डालकर 15 से 20 मिनट तक उसे मीडियम फ्लेम पर इतना अब काढ़े को इतना पकाएंगे कि इन सब चीज़ों का अर्क बहुत अच्छे से निकल जाए। अर्क निकलने के बाद आपका काढ़ा कुछ इस तरह से दिखेगा। ग्लास में उसे छान लें। आप चाहें तो इसमें नींबू भी डाल सकते हैं, वो ऑप्शनल है। आप चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं।